यार चलो जंगल का चक्कर मार के आता हूँ। अरे ये क्या, यहाँ पर ये बेकार सी बाबा जी की मूर्ति किसने बना दी यार? इसको देखकर तो कोई भी डर जाएगा यार। मुझे तो लगता है ये उस राजू के बच्चे का काम है, उसको तो मैं छोड़ूंगा नहीं। लेकिन चलो कोई बात नहीं यार, आज मैं यहाँ पर अपने फेवरेट हीरो हल्क की मूर्ति बना देता हूँ, जो कि इस राजू के बच्चे की मूर्ति से काफी ज्यादा अच्छी होगी। यार आपको हल्क कैसा लगता है मुझे कमेंट करके जरूर से बता देना यार। चलो सबसे पहले इसका बड़ा सा चेहरा और इसके घुंघराले बाल बना लेता हूँ, जिसके बाद इसकी मस्त सी बॉडी बनाने के लिए थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी लगा देता हूँ। यार ऐसी मूर्तियों को बनाने में घंटों की मेहनत लगती है, तो प्लीज मेरी वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना।